आरोग्यासाठी सुरू केलेला मेळघाट सेल फक्त कागदावरच आहे का सिकल सेलने त्रस्त तेरा वर्षीय मुलाला मदतीची निरांत गरज असताना मदत केंद्र कुलूप बंद होतं मेळघाटातील आदिवासी नागरिकांसाठी शासकीय रुग्णालयात मेळघाट सेलची केंद्र स्थापना करण्यात आली आहेत मात्र ही सुविधा प्रत्यक्षात किती उपयोगी आहेत याचा अनुभव चिखलदऱ्यातील किसन काजदेकर यांनी घेतला रुग्णालयात जागा नाहीत रक्तांची टंचाई आणि प्रशासनाची उदासीनता बघूया एका आमच्या खास रिपोर्टमध्ये ये जो बच्चा, बच्चा है वो डरते दर हो लोग का भीड़ भाड़ देखते हैं मैं खुद एक सिकल सेल पेशेंट मैं कैसे दे सकता हूं मेरे को आ, मतलब पांच छह बार घुमाया गया अगर ब्लड मिला तो ठीक है नहीं तो फिर मेरे को वापस जाना पड़ेगा हो हो यांचा हा आजार, आजार असलेल्या रुग्णांना वेळोवेळी रक्ताची गरज भासते सव्वीस मार्चच्या रात्री मुलाची प्रकृती बिघडल्याने त्यांनी तात्काळ जिल्हा सामान्य रुग्णालय गाठले पण वार्ड क्रमांक चार मध्ये आधीच एका बेडवर दोन रुग्ण उपचार घेत होते ही परिस्थिती पाहून मुलगा भयभीत झाला मुलाला समजावताना वडील आणि आईच्या डोळ्यात अश्रू तरळले अशा परिस्थितीत वडिलांनी मदतीसाठी मेळघाट सेल गाठले मात्र तिथे कुलूप लावलेले पाहून त्यांच्या आशा मावळल्या जागा नाही उपचार नाही आणि प्रशासनाची कोणतीही मदत नाही रुग्णालयातील मेडघाट सेल हा खास आदिवासी रुग्णांसाठी स्थापन करण्यात आला होता मात्र गरजेच्या वेळी तेथे कुलूप लावलेले होते वडिलांनी वैद्यकीय मदतीसाठी अनेक दारं ठोठवली पण कुठेही आधार मिळाला नाही रक्ताची गरज असताना प्रशासनाकडून कोणतीही मदत मिळाली नाही शेवटी वडिलांनी ओळखीच्या डॉक्टरला फोन केला डॉक्टरांनी तात्काळ रक्तदात्याची व्यवस्था केली मात्र मुलाला ताप असल्याने रक्त चढविणे शक्य झाले नाही सत्तावीस मार्चला रुग्णसंख्या वाढल्याने परिस्थिती आणखी बिकट झाली बेडची अनुपलब्धता पाहता मुलाला जमिनीवर सलाईन लावण्यात आली यावेळी मेळघाट सेलची भूमिका आणि व्यवस्थेतील ढिसाळपणा समोर आला कुलुपबंद मेळघाट सेल दुर्लक्षित प्रशासन आणि मूलभूत सुविधांचा अभाव ही परिस्थिती आदिवासींसाठी किती अन्यायकारक आहे किशन काजदेकर यांनी सिटी न्यूज दिले ला दिलेल्या मुलाखतीत या संपूर्ण घटनेवर नाराजी व्यक्त केली आहे सरकारी यंत्रणेची अशी दयनीय स्थिती पाहून त्यांनी प्रश्न उपस्थित केले आहेत नमस्कार और नाम किशन काजदेकर आहे और मैं आज अभी इस वक्त मतलब इरविन दवा खाने में मौजूद हूँ और मेरा एक पेशेंट है मेरा जो छोटा लड़का आखिरी वाला उसको लेके आया मैं इरविन दवा खाना पे लेकिन आज मैं ये सोच के देख रहा हूँ कि भाई इरविन दवा खाना असल हमारा विश्वास है इरउन दवा खाना में अच्छा इलाज होते हैं लेकिन मैंने आज देखा है पहले स्टार्ट से तो मैं बोलता हूँ इलाज होता है लेकिन जैसा गरीब इंसान है गरीब इंसान का कोई इलाज बराबर ठीक से नहीं हो सकता यहाँ पे और मैं आज तक आया नहीं लेकिन कैसा मेरा जो बच्चा है सिकल सेल पेशेंट है पांच पॉइंट छ है उसका, और अभी अभी देखेंगे तो वो फिलहाल बेड में तो नहीं है जमीन पे सोया हुआ है और एक बच्चा आ, मैं तो पहले रिक्वेस्ट किया था सर को कि भाई मेरे जो बच्चा है वो डरते हो लोग का भीड़ भाड़ देखते हो अब उम्र के हिसाब से उसको बेच भी मिलना चाहिए था लेकिन वो बेच नहीं मिला है अब मैडम सिस्टर जो कह, कह, कह कहना चाह रहा था कि भाई आपको एडजस्ट एडजस्ट करना पड़ेगा लेकिन एडजस्ट कर सकते हैं लेकिन बड़े बड़े के इसमें एडजस्ट कर सकते हैं छोटे बच्चे का अगर बड़े आदमी के साथ में अगर छोटे बच्चे को एडजस्ट करेंगे तो बच्चे का असर क्या जाएगा इसमें तो इसके कारण मैंने अभी नीचे जमीन पे रखा हुआ है और वही सलान लगा हुआ है मैं आ, चिक, आ, चिकल रहा तालुक है मेरे और गांव का नाम है बोरी वो है अभी मतलब ये तेरहवा साल चालू है इसका मेरघाट से कुछ आपको सहायता हाँ नहीं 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 मेरघाट सील वाले के पास में गया था मैं लेकिन सहायता नहीं मिला है और मैंने कॉन्टेक्ट करने की कोशिश भी किया डॉक्टर साहब को और मेरघाट सेल में भी गया और मेरघाट सील वाले आ, अगर मदद करते थे तो बहुत अच्छा रहता था लेकिन जब मेरा ब्लड लेने का टाइम आया तो मैं ब्लड का बैंक पे चले गया लेकिन ब्लड बैंक ऐसा बोले गया कि भाई आपको ब्लड डोनर करना पड़ेगा तो मैं उनको बोला कि मैं खुद तो एक सिकल सेल पेशेंट हूँ मैं कैसे दे सकता हूँ सर मान भी लो अगर मैंने दिया भी तो उसको तो सुधारना रह जाएंगे लेकिन मेरे तबियत भी खराब हो जाएंगे तो सर ने बोले कि आप एक काम करो बोले डोनर लेके आ गए तो मैंने मेरा जो एक सर है उनको फोन लगाया मैंने बोला सर मेरा परिस्थिति खराब है और मेरे को ब्लड जरूरत है तो उनने क्या किया आ, एक डोनर को भेजा और उनने डोनर भी दिया और उसके बाद में ठीक है बोले बजे ब्लड लगा देते हैं तो तो ला, बच्चे को बुखार है बुखार में देते नहीं आता मैं वो ठीक है बराबर हुआ है मैंने बोला बरबर पद उनका तबियत अगर ठीक होगा तो अपनी ब्लड लगा लेते फिर वो वापस करने के लिए फिर भेजा मेरे को सर फिर भेजा मेरे को तो मैं उनसे रिक्वेस्ट किया मैंने बोला ये ब्लड जो दिया है उनको आप रिटर्न और डबल से रख दो क्योंकि मेरे पास में आया वो ख़राब हो जाए क्योंकि मैं बड़ा मुश्किल से मैंने ब्लड लेके आया तो फिर मैंने सिस्टर को लेकर मैंने सिस्टर आप चलो मेरे साथ में और आप इसको रख दो फिर उनने सात बजे का टाइम दिया था सर मेरे को मेरे को पता नहीं अभी वो ब्लड है या नहीं है लेकिन मेरे को साथ वो बोले आप कुछ भी अलग से सात बजे लगा दोगे तो अभी देखता हूँ अगर ब्लड मिला तो ठीक है नहीं तो फिर मेरे को तो वापस जाना पड़ेगा सैंपल सैंपल कितने बार कुछ हाँ चार पांच बार दिया है अब तो मैंने उस सैंपल का बारे में पूछा सर मेरे को मतलब पांचवी बार घुमाया गया यहाँ पे आप वो सैंपल लेके आओ पहले तो उनका शरीर में पांच पॉइंट है आ, शरीर में और वहां से मतलब आखिरी बार ना सर अगर वो ब्लड जो निकाल रहा था वो तो निकला नहीं थोड़ा सा निकला मैंने बोला मैडम ये आखिरी ब्लड है ये जो है, अभी ये है, अभी ब्लेड मिलें आपको तो ठीक बोले सेल गंभीर उपाय मिळणे आवश्यक असते मात्र मेळघाट सेल सारख्या केंद्राकडून जर गरजूंना मदत मिळेल नसेल तर या केंद्राचे अस्तित्वच कोणासाठी प्रशासनाच्या या निष्कर्तेवर नागरिकांनी संताप व्यक्त केला आहे सिकल सार क्या गंबीर सेल सारख्या गंभीर आजारावर वेळेत उपचार मिळणे अत्यावश्यक आहेत मात्र मेळघाट सेलची निष्किरता आणि रुग्णालयातील कमतरता हे या घटनेतून स्पष्ट झाले याकडे प्रशासनाने गंभीर दखल घेण्याची गरज आहे गरजूंना योग्य न्याय मिळावा यासाठी सिटी न्यूज प्रयत्नशील आहेत